बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना गुजरात को माड़ी आसुची सामुद्रिक झड़ आसना सारा राज्य में भीषण रु अति भीषण वर्षा एबड़े 5 रु बढ़ राज्य में वर्षार परिमाण जानिबा संपूर्ण अपडेट कौन सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज अरब सागर पटु गुजरात को माड़ी आसुची सामुद्रिक झड़ आसना यार प्रभाव में सारा राज्य में 5 तारिख जाए भीषण रु अति भीषण वर्षा बनाई पूर्वानुमान कर भारतीय पाणीपाग विभाग आशंका कर सामुद्रिक झड़ सौराष्ट्र और कच्छ दे अतिक्रम कर तेज घंटा प्रति 50 रु 60 किलोमीटर बेगर स्थलभाग मुहांक कर सामुद्रिक झड़ आसना एथिमे अधिक प्रभावित होगा दक्षिण गुजरात पर ऑरेंज वार्निंग अलर्ट जारी कर भड़ोदरा भरूच आनंद नर्मदा पंचमहल दाहोद छोटा उदयपुर रे आगामी किछि दिन जाए वर्षा जारी रहिबो तबे गत किछि दिन हेबो पूर्व गुजरात विभिन्न अंचल में वर्षा लगी रही एथिलागि भयंकर बन्या परिस्थिति सृष्टि होइछे लगान वर्षा जोगु गुजरात रे एजाए 36 जनक जीवन जाइथा बेले 18,000 रु अधिक लोकों सुरक्षित स्थान को स्थानांतर करा जाइथिबा जଣା पड़िछे 1200 रु अधिक विपन्न को बन्या प्रभावित अंचल उद्धार करा जाइछे सेहिपरि दक्षिण ओडिशार उपकूल संलग्न उत्तर आंध्र प्रदेश दक्षिण छत्तीसगढ़ उपर सृष्टि होइथिबा अवपात पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करुछे प्रभाव में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना रे वर्षा लगी रही लोकों मृत्यु होगा सहित व्यापक क्षयक्षति होइथिबा सूचना रही ओडिशार मालकानगिरी जिले में प्रबल वर्षार प्रभाव पड़े गतकाल सकाल ठार आज पूर्वाह्न मध्य मालकानगिरी जिलार पड़िया सर्वाधिक 140 मिलीमीटर वर्षा होती तेबे गतकाली मालकानगिरी और कोरापुट जिलार केतेक स्थान में प्रबल वर्षा होगा येलो वार्निंग जारी कर परवर्ती 3 दिन ओडिशा रे से वर्षा नथिबा बेले 5 तारिख ठारू पुणी वर्षा बढ़िबो देवगढ़ संबलपुर अनुगुल ढेंकानाल नयगढ़ खोर्धा कटक पुरी जिलार केतेक स्थान में भयंकर कालबैशाखी सहित झड़ तोफान हेबार संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु आकलन करा जायछि।